पक्षियों के बारे में 5 ऐसे फैक्ट जिनको जानकर आप हैरान हो जाएंगे। फर्स्ट, जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो गिद्ध अपने पैरों को ठंडा करने के लिए अपने पैरों को टेढ़े मेढ़े हिस्सों पर पेशाब करते हैं और ये अपनी गर्मी मिटाने के लिए। सेकंड, पेंगुइन के पास एक स्पेशल ग्लैंड होती है जो कि इनको खारा पानी पीने की अनुमति देती है। थर्ड, जब तुर्की वालचेयर को खतरा महसूस होता है तो उनका अम्लीय पेट सक्रिय हो जाता है और गिद्ध हमलावरों पर उल्टी कर देते हैं। ये भी समझ गया है। फोर्थ, वुडी पिटोई एक ऐसा पक्षी है जिसके पंख, स्किन और टिश्यूज में बहुत ज्यादा खतरनाक जहर होता है जिसे बैट्राकोटॉक्सिक कहा जाता है। फिफ्थ, फीमेल ड्रैगनफ्लीज मेल ड्रैगनफ्लीज को देखकर मरने की एक्टिंग करती हैं। ओहो नहीं देखा जा रहा यार, नहीं देखा जा रहा।